नमस्कार दोस्तों। आज देशों में ओमिक्रॉन और फिर कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। कुछ लोगों को लग रहा है कि सांस लेने में तकलीफ हो रहा है और फिर गले में दर्द हो रहा है, तो फिर टेंशन मत लीजिए। आज हम घर में जो मिलने वाले आइटम से हम आज भाप और खाना बनाने वाले हैं। वो कैसे बनाएंगे आज मैं दिखाने जा रही हूँ। पहले हम लेंगे इलायची, अदरक, दालचीनी, जीरा, काला मिर्च, तेजपत्ता, लवंग और हल्दी। इन इन एक एक चमचा, एक एक स्पून हम इस कुकर में डालेंगे। ये नॉर्मली हम जो दाल वाल बनाते हैं वही कुकर में डाल देंगे और दो कप पानी डाल देंगे इसमें। देखो हमने यहाँ पर पहले से ही थोड़ा बनाकर डालकर रख चुके हैं। अभी हम इसको बंद कर स्टोव ऑन कर देंगे। हमको कैसे पता चलेगा कि अंदर भाप बन चुका है? कैसे कि यहाँ पर हम विजिल रखेंगे, उससे जब प्रेशर बनता है तो फिर हमको पता चलेगा कि ये कैसे बनेगा। और फिर हमने तो घर में जो मिलने वाला पाइप है उससे थोड़ा सा मोड़कर ऐसे बना दिया है यू शेप में या ऐसे एल शेप में। तो फिर हम इसको वहाँ पर रखेंगे। आप इसको अच्छे से भी बना सकते हो, मैंने तो टेढ़ा मेढ़ा बना दिया। अभी हम जब ये बन जाए थोड़ी देर वेट करते हैं जब तक ये बनेगा। अभी हमको लग रहा है कि आप प्रेशर बन रहा है, देखिए धुआं आ रहा है। इसलिए हम स्टोव को कम कर लेते हैं और फिर हम एक क्लॉथ की मदद से ये विजिल को निकाल लेंगे। अब हम जो पाइप बनाया है वो उसको रख देंगे इसके ऊपर। इसकी वजह क्या है, क्योंकि अब जब हम इसको बनाते हैं तो फिर जो भाप है देखिए अभी ऊपर जा रहा है, हमारे फेस को इसको ऊपर रखना पड़ेगा, उससे बहुत गर्म होता है। इसलिए हम इसको ऐसे रखने से आसानी से यहाँ से देखिए थोड़ा थोड़ा भाप आ रहा है। हमको ज्यादा चाहिए तो देखो ये गरम था इसलिए मैंने क्लॉथ से पकड़ लिया है। आप भी क्लॉथ से पकड़िए, देखिए पूरा भाप आ रहा है। आप इसको भाप ले सकते हो जिसको भी बहुत तकलीफ है। मैं इसको यहाँ पर कम कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा है। देखो मैंने स्टोव जैसे ही कम किया यहाँ पर भी कम हो गया है। ऐसे सांस से पूरा अंदर तक लीजिए, फिर थोड़ा धीरे धीरे मुंह से बाहर छोड़िए, तो फिर जो क्लियर नाक का प्रॉब्लम है वो क्लियर हो जाएगा। तो फिर अभी मैंने भाप ले चुकी हूँ। अभी हम इसको बगल में रख लेंगे, स्टोव बंद कर देंगे, आराम से ढक्कन को भी खोल लेंगे। देखिए अंदर सारे मटेरियल्स घुल मिल चुके हैं। अभी हम इन मटेरियल को फेंकेंगे नहीं, हम इसके अंदर का जो पानी है वो हम पिएंगे, वो सेहत के लिए बहुत अच्छा है। हम अभी छन्नी के मदद से इसको इसमें डाल देंगे कप में। देखो हमने इसको डाल चुके हैं इसमें। अभी हम अपने स्वाद के अनुसार इसमें आप नींबू डालना है तो नींबू डाल दीजिए। अभी हम इसमें थोड़ा सा शुगर डालने से तो हेल्थ के लिए बहुत हार्म है, क्योंकि वो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा हनी डाल देंगे, 1 चम्मच।
इसको ठीक से मिला लेंगे हम। तो फिर अभी ये खाना रेडी हो चुका है। जिसको भी गले में थोड़ा सा प्रॉब्लम है वो आप पी सकते हो, तो फिर वो प्रॉब्लम पूरी दूर हो जाएगी। अभी ये खाड़ा हो चुका है। जिसको भी लगता है कि गले में प्रॉब्लम है तो फिर वो खाड़ा को दिन में 2 बार पीजिए, सुबह शाम, तो फिर वो जल्दी से रिकवर हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।